राम राम दोस्तों। तो आज हम लगाने वाले ट्रैक्टर का में ये लाइट देख सकते हैं आप, वही लगाएंगे हम पीछे टायर के अंदर। तो आप बता दें चालू करके इसको चालू करने के लिए यहाँ पे अपने तार लगा निकालें इसके। ये तार जोड़ देते हैं इसको और चालू कर गया। चालू कर गया अभी। देख सकते हैं आप ये चल रही है, ये देखिए ये चलेगी लाइट। ये टायर लगाएंगे अभी हम। ठीक है।